लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, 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 सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। श्रेयस आनंद। कहाँ से आए हैं? यही पटना। क्या दिक्कत था आपको? दिक्कत था कि हम जिम जाते थे तो लाइक डेडलिफ्ट कर रहे थे, तो उठाए थे तो बैक में हमको एक पिंचिंग सा पेन हुआ और उस समय ध्यान नहीं दिया, लेकिन 3-4 दिन बाद देखे कि बैक से लेकर नीचे तक साइटिका टाइप हमको पेन होने लगा। ओके। और धीरे धीरे ये दोनों पैर में हो गया, फिर हम चल ही नहीं पाते। 1 महीने का बेड रेस्ट भी लिए थे और हुआ था 5 महीने पहले, उस समय 1 महीने का बेड रेस्ट लिए थे, उस समय भी ठीक नहीं हुआ। उसके बाद ऑर्थोपेडिक जो होता है हम लोग के पास गए, दवाई खाए, लेकिन 5 महीने से कोई सुधार नहीं था। उल्टा दूसरे लेग में मेरे आ गया। जब हम चालू किए थे मेडिकेशन तब एक पैर में था, मेडिकेशन चालू था और दूसरे पैर में भी आ गया। ओके। तो इट्स लाइक बहुत पेन होता था, चलना बहुत मुश्किल था। तो फिर यहाँ के बारे में कैसे पता चला आपको? यहाँ पे मेरा भाई आपसे आगे करवाया था। ओके। भाई यूट्यूब पे देख के कि इससे होता है, तो उसको भी सेम इशू था लेकिन थोड़ा माइनर था, हमको मेजर है। तो अभी उसका 2 सेशन आपका हुआ है तो कैसा फील कर रहे हैं आप? 2 सेशन में तो इट्स लाइक कि 80-85% तो रिलीफ मिल गया। पहले चल नहीं पाते थे, स्कूटी नहीं चला पाया था, चल ले रहे, स्कूटी चला ले रहे। ओके। इट्स लाइक मेडिकेशन से उतना फर्क नहीं पड़ा क्योंकि मैकेनिकल चीज है और गोली वोली की वही आप बोले कितना रिएक्शन से कितना ही वो ठीक होगा। तो यहाँ पे आके बहुत सुधार हुआ। चलिए, थैंक यू।